एक कबूतर रोज देखता था कि ट्रेन की पटरियों पर बच्चे खेलते हैं, पर वहां न तो छाव थी न आराम। उसने सोचा, अगर यहाँ पेड़ हो तो सबको सहारा मिलेगा। कबूतर उड़कर दूर जंगल गया और अपनी चोंच से आम का बीज उठाकर लाया। उसने वही बीज ट्रेन की पटरी के किनारे बो दिया। दिन प्रतिदिन वह अपनी चोंच से पानी लाता और उस बीज की देखभाल करता। कुछ सालों में वहां एक बड़ा आम का पेड़ खड़ा हो गया। अब जब भी ट्रेन गुजरती, यात्री उसकी छाव में बैठते, बच्चे उसके फल खाते और सब कहते, इस पेड़ ने पटरियों को भी जिंदगी दे दी।